Hello friends and welcome back to my YouTube channel. Boards के लिए सिर्फ एक महीना बाकी रह गया है, मैं 12th की बात कर रही हूँ. और English literature एक ऐसा subject होता है जो easy लगता है पर होता नहीं है. So मैं echoes जो हमारे पास है, इसका last chapter है B.WordsworthExplain. इस पर एक notes और summary का coverage लेकर आई हूँ और इस video को end तक देखें ताकि आप इस chapter को इतने अच्छे से समझ जाएंगे कि कैसा भी question आएगा आप 20 में से एटलीस्ट 80-19 स्कोर इजीली कर सकेंगे. अब आगे बढ़ते हैं हम लोग. एक 20 मार्क्स के लॉन्ग क्वेश्चन में आपको हमेशा याद रखना कि आपको शुरू में ऑथर का एक शॉर्ट इंट्रो देना है. आप कैसे ना कैसे उसको इनकॉर्पोरेट करें अपने आंसर में ताकि आपके आंसर की वैल्यू बढ़े. तो ये स्टोरी है बी वर्ड्सवर्थ और इसके ऑथर हैं V.SNaipaul. अब हम इनका इंट्रो पढ़ते हैं. V.SNaipaul was born in Trinidad, first point. Second point, he had also won Nobel Prize in Literature. Third point, his first three books are comic portraits of Trinidadian society. Inki teen books ka naam hai, The Mystic Mazier, Miguel Street, and A House for Mr. Biswas. Fourth point, V.SNaipaul was knighted in 1989 and he died in 2018. Last year, inki death hui thi. He was also awarded the David Cohen British Literature Prize by the Arts Council of England. In 5 points, mein se koi bhi teen points, including second, third, aap likh denge apne answer mein starting mein, to aapka answer ekdam complete lagega. Ab hum story ki shuruaat karte hain. Three beggars called punctually every day at the hospitable houses in Miguel Street. At about 10, an Indian came in his dhoti and white jacket and we poured a tin of rice into the sack he carried on his back. At 12, an old woman smoking a pipe came and she got a cent. At 2, a blind man led by a boy called for his penny. Sometimes he had a rogue. One day, a man called and said he was hungry. We gave him a meal. He asked for a cigarette and wouldn't go until we had lit it for him. So, yahan par jo narrator hai, wo yaad kar raha hai ki तीन बेगर्स आया करते थे, मतलब हमेशा आ जाते थे मेगवेल स्ट्रीट्स के हॉस्पिटल हाउसेस के अंदर कुछ ना कुछ मांगने के लिए, बैग करने के लिए, और फिर वहाँ से निकल लेते थे. द स्ट्रेंजेस्ट कॉलर केम वन आफ्टरनून अबाउट 4 o'clock. सब लोग आते थे और नरेटर भी यूज्ड टू था, पर सबसे स्ट्रेंज और सबसे अजीब सा कॉलर आता है एक दिन 4 बजे. आई हैड कम बैक फ्रॉम स्कूल एंड वॉज इन माई होम क्लोथ्स. द मैन सेड टू मी, सनी मैं कम इनसाइड योर यार्ड. He was a small man and he was tidily dressed. He wore a hat, a white shirt and black trousers. I asked, what do you want? He said, I want to watch your bees. So, yahan par narrator ne emphasis diya hai ki us insaan ne kya pehna tha, uska dressing sense kaisa tha. So, guys, is line ko aap kahin apni book mein, jo aapke echoes hai, usme underline kar lena, ki he wore a hat, a white shirt and black trousers. So, वो जाता है, वो कहता है कि भाई आई वॉन्ट टू वॉच ए बीज. वी हैड 4 स्मॉल ग्रू पाम ट्रीज एंड दे वर फुल ऑफ अनइनवाइटेड बीज. आई रन अप द स्टेप्स एंड शाउटेड, मा इट हैव अ मैन आउटसाइड हियर, ही से ही वॉन्ट टू वॉच द बीज. माई मदर केम आउट, लुक्ड एट द मैन एंड आस्क्ड इन फ्रेंडली वे, व्हाट यू वॉन्ट. हिज इंग्लिश वाज सो गुड, इट डिडन्ट साउंड नेचुरल, बट आई कुड सी माई मदर वाज वरीड. शी सेड टू मी, Stay here and watch him while he watches the bees. The man said, Thank you, madam. You have done a good deed today. He spoke very slowly and very correctly as though every word was costing him money. So, yahan pe jo bachcha hai wo dekhta hai ki bhai wo jo aaye the bhai sahab unki English kitni perfect thi, kitni fluent thi, par wo natural nahi thi. Aisa laga jaise unhone koi accent na adopt kiya hua hoga. Next. We watched the bees, this man and I, for about an hour, squatting near the palm trees. The man said, I like watching bees. Sonny, do you like watching bees? I said, I ain't have the time. So he says, the child says, I don't have time, I go to school. I come from there, it's time that I will be able to live. He shook his head and said sadly. He said, that's what I do, I just watch. I can watch ants for days. Have you ever watched ants? And scorpions and centipedes, congeries, have you watched those? I shook my head. तो ये सब सुन के बच्चा सोचता, भाई इतना फ्रू तो मैं हूँ नहीं.
अब मैं ये भी देखूँ ये भी देखूँ ये भी देखूँ. तो उसने पूछा, वॉट यू डज डू मिस्टर, तुम करते क्या हो. अब इतने सेगमेंट में कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं अच्छे से. पहला, हॉस्पिटेबल हाउसेज एट मिगवल स्ट्रीट. सेकेंड, एट 10 एन इंडियन केम इन हिज धोती एंड वाइट जैकेट. ही पोर्ड अ टिन ऑफ राइस इन टू हिज सैक. एट 12 एन ओल्ड वुमन स्मोकिंग अ पाइप केम एंड गॉट अ सेंट. द स्ट्रेंजेस्ट कॉलर केम वन आफ्टरनून एट 4 o'clock. द मैन वॉज नीटली ड्रेस्ड एंड वोर अ हैट, अ वाइट शर्ट एंड ब्लैक ट्राउजर्स. बी वर्ड्सवर्थ वॉज सो कोलोनाइज्ड दैट ही अबैंडन्ड हिज नेटिव ट्रिनिडेडियन आइडेंटिटी. ये लाइन सॉरी ये आगे जाके आएगी स्टोरी में, तो ये इंपॉर्टेंट है. द मैन स्पोक इम्पेकेबल इंग्लिश विच डिडंट साउंड नेचुरल इन अ ब्रिटिश ऑक्यूपाइड ट्रिनिडाड. ही एक्टेड इंग्लिश. उस टाइम पे ब्रिटिशर्स ने ट्रिनिडाड को कोलोनाइज करा हुआ था, तो इसलिए इसी वजह से मे बी जो बी वर्ड्सवर्थ थे इनका नाम आगे जाके रिवील हो जाएगा. बी वर्ड्सवर्थ यू नो उन्होंने मे बी इंग्लिश अडॉप्ट कर ली होगी. द बॉय वॉज इंक्विस्टिव एज ईच टाइम ही मेट द पोएट ही वॉज फुल ऑफ क्वेश्चंस. आगे जाके आप देखेंगे कि जब वो फिर से मिलता है बी वर्ड्सवर्थ से, तो बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो रखा होता है, उसके पास क्वेश्चंस का पिटारा होता है. तो ये पार्ट हमने कवर कर लिया है. अब बढ़ते हैं हम लोग स्टोरी के नेक्स्ट सेगमेंट पे. ही गॉट अप एंड सेड, आई एम अ पोएट. आई सेड, अ गुड पोएट. ही सेड, द ग्रेटेस्ट इन द वर्ल्ड. व्हाट योर नेम मिस्टर? बी वर्ड्सवर्थ. बी फॉर बिल. ब्लैक, ब्लैक वर्ड्सवर्थ. व्हाइट वर्ड्सवर्थ वॉज माई ब्रदर. We share one heart. I can watch a small flower like the morning glory and cry. So, इस conversation को देख कर हमें ये मालूम पड़ता है कि जो बच्चा है, narrator है, उसकी English इतनी अच्छी नहीं थी. उसके जो sentences हैं उसमें grammatical mistakes साफ से हमको दिख रही है. So, इसलिए जो author हैं V.S. Naipaul, उन्होंने emphasize किया है कि भाई stark difference था दोनों की English में. ठीक है. So, हमें भी मालूम पड़ता है कि B से बी का मतलब है ब्लैक, ना कि कुछ और. वो कहता है बिल, तो बी वर्ड्स कहते नहीं, बी मीन्स ब्लैक वर्ड्सवर्थ. वर्ड्सवर्थ का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में रोमांटिक एरा के जो बहुत ही फेमस निजे पोइट थे विलियम वर्ड्सवर्थ, उनकी याद आती है. सो दैट्स आयरोनिकल हियर. हम सोचते कुछ है, एंड में वो निकलता है कुछ और है. ठीक है. फिर वो कहता है कि आई कैन वॉच अ स्मॉल फ्लावर लाइक द मॉर्निंग ग्लोरी एंड क्राई. जो नॉर्मल कैटेगरी का ह्यूमन होगा वो ऐसा नहीं करेगा. अच्छा सोचो, हमारे सामने एक फूल रखा हुआ है, उसको देख के लोग रोएंगे? नॉट पॉसिबल. वो बहुत ही इंटेलेक्चुअल्स ही कर सकते हैं, इस लेवल तक सिर्फ वही पहुंच सकते हैं. तो मे बी बी वर्ड्सवर्थ उस कैटेगरी में आता होगा. आगे बढ़ते हैं. आई सेड, व्हाई यू जस्ट क्राई, व्हाई बॉय व्हाई, यू विल नो व्हेन यू ग्रो अप, यू आर अ पोएट टू यू नो, एंड व्हेन यू आर अ पोएट यू कैन क्राई फॉर एवरीथिंग. तो वो कहता है कि तुम रोते क्यों हो भाई. सो बी वर्ड्स रिप्लाई करता है कि अभी तुम बच्चे हो ना, तुम बड़े होंगे तुम्हें मालूम पड़ेगा, तुम्हें पता तुम भी एक पोएट बन सकते हो और तुम हर चीज़ पर रोओगे. ही सेड, यू लाइक योर मदर, व्हेन शी नॉट बीटिंग मी. तो फिर वो पूछता है कि तुम अपनी मम्मी को पसंद करते हो. तो वो कहता है हाँ अच्छी है मेरी मम्मी, बट जब मुझे मारती नहीं सिर्फ तब. तो बच्चा बड़ा ही इनोसेंटली आंसर देता है. ही पुल्ड आउट अ प्रिंटेड शीट फ्रॉम हिज हिप पॉकेट एंड सेड, On this paper is the greatest poem about mothers and I am going to sell it to you at a bargain price for 4 cents. तो वो कहता है भाई 4 cents में तुमको मैं दे रहा हूँ ये पोएट्री, तुम लोगे. तो जाता है अंदर, मॉम को बोलता है माँ यू वॉन्ट टू बाई अ पोएट्री फॉर 4 cents. माई मदर सेड, अब भाई मम्मी तो वैसे भी स्ट्रिक्ट थी उसकी बात. टेल दैट ब्लास्टेड मैन टू हॉल हिज टेल अवे फ्रॉम माई यार्ड यू हियर. एकदम शांत होके वो बाहर आता है और वो बी वर्ड्स को बोलता है. My mother says she ain't have 4 cents. B. Wordsworth said, It is the poet's tragedy. And he put the paper back in his pocket. He didn't seem to mind. उसको कुछ बुरा नहीं लगा, उसने कोई रिएक्शन भी नहीं दिखाया कि भाई मेरी पोएट्री नहीं ले रहे हो तुम लोग, कुछ नहीं बोला उसने. I said, Is a funny way to go around selling poetry like that? Only calypsonians do that sort of thing. A lot of people does buy. He said, No, no one has bought yet a single single copy. तो पूछता है कि भाई किसी ने तुम्हारी कॉपी खरीदी आज तक. तो बी वर्ड्स वर्थ रिप्लाई करता है कि नहीं भाई, अभी मेरी कॉपी किसी ने खरीदी नहीं एक भी. बट वाई यू जस्ट कीप ऑन गोइंग राउंड देन. तो तुम फिर से घूमते ही रहते हो पोएट्री बेचते बेचते. ही सेड, इन दिस वे आई वॉच मैनी थिंग्स एंड आई ऑलवेज होप टू मीट न्यू पोएट्स. आई सेड, यू रियली थिंक आई इज अ पोएट?
तो बच्चा बड़ा ही मासूम है, वो छोटा भी है, वो इतना उसका मेंटल डेवलपमेंट नहीं हुआ है, तो वो कहता है कि भाई आई इज अ पोइट, तुम्हें लगता है कि मैं भी एक पोइट हूँ? तो वो नॉर्मली उसको इनकरेज करने के लिए कहता है यू आर एज गुड एज मी, एंड व्हेन बी वर्ड्सवर्थ लेफ्ट आई प्रेड आई वुड सी हिम अगेन। सो उसकी बातों से मे बी जो नरेटर था वो काफ़ी इम्प्रेस हो गया, काफ़ी इंस्पायर हो गया, वो कहता है काश मैं से फिर से मिलूँ। अबाउट अ वीक लेटर कमिंग बैक फ्रॉम स्कूल वन आफ्टरनून आई मेट हिम एट द कॉर्नर ऑफ मिगुआल स्ट्रीट। ही सेड आई हैव बीन वेटिंग फॉर यू फॉर अ लॉन्ग टाइम। आई सेड यू सेल एनी पोएट्री येट? ही शुक हिज हेड। लकीली एक हफ्ते बाद उसको वो मिगुआल स्ट्रीट के पास मिलता है और वो कहता है ओ माय गॉड मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। बी वर्ड्सवर्थ कहता है नेक्स्ट, इस पार्ट में हमने देखा द मैन ऑन बींग आस्क्ड अबाउट हिज नेम ही टोल्ड दैट ही वाज बी वर्ड्सवर्थ वेयर इन बी स्टूड फॉर ब्लैक। ही टोल्ड द बॉय दैट ही वाज अ पोएट एंड व्हाइट वर्ड्सवर्थ वाज हिज ब्रदर। ही सेड लाइक अ ग्रेट पोएट ही कुड वॉच अ मॉर्निंग ग्लोरी एंड क्राई। सो ये लाइन सेकंड पॉइंट पढ़ के हमको ये याद रखना है कि इसका मतलब ये है कि जो बी वर्ड्सवर्थ है वो एक नेचर लवर था जस्ट लाइक विलियम वर्ड्सवर्थ। इसे तुम पन कहो, इसको तुम कुछ भी कहो, बट जस्ट ऑथर ने इसे इंक्लूड किया कहानी। नेक्स्ट, ही अर्न्स हिज लिविंग बाय सिंगिंग कैलिप्सोस इन द कैलिप्सो सीजन। तो इसकी एक्चुअली में जॉब क्या थी या इसका ऑक्यूपेशन कह सकते हैं, वो था कि भाई वो एक कैलिप्सो था जो कैलिप्सो सीजन में कैलिप्सोस गाता था, इससे उसको पैसे मिलते थे। हिज नेम इज अ पन इन इट सेल्फ इट रिमाइंड्स द रीडर्स ऑफ द ग्रेट पोएट विलियम वर्ड्सवर्थ। The boy was a sensitive being. When asked that if he liked his mother, he replied, "When she not beating me?" It showed that he was beaten quite often. But he innocently, मैंने कहा आपको पहले भी वो जवाब देता है कि भाई when she not beating me, तो इसका मतलब ये है कि उसको maybe रोज़ या often काफ़ी बार पिटाई होती होगी उसकी अपनी मम्मी से। Her mother was so rude that she even disagreed to buy a poetry worth 4 cents. तो यहाँ पे आपको मदर का कैरेक्टर मालूम पड़ता है, वो इतनी रूड थी या इतनी गुस्से में हमेशा रहती होगी मे बी कि उसने सॉरी उसने अपने यू नो बच्चे के लिए 4 सेंट्स की पोएट्री भी नहीं खरीदी। ही बिलीव इट वॉज अ पोएट्स ट्रेजेडी दैट ही हैड नो बायर फॉर हिज ब्यूटिफुल पोएम इवन एट द कॉस्ट ऑफ 4 सेंट्स। अब ये एक इंटेलेक्चुअल इंसान था कि वो ये मैंशन करता है कि पोएट्स ट्रेजेडी है ये कि इतनी अच्छी पोएम मैंने लिखी है वो उसे 4 सेंट्स में बेच रहा हूँ, तभी भी कोई बायर नहीं है इसके लिए। सो ये पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं। ही सेड इन माय यार्ड आई हैव द बेस्ट मैंगो ट्री इन पोर्ट ऑफ स्पेन एंड नाउ द मैंगोज आर राइप एंड रेड एंड वेरी स्वीट एंड जूसी। आई हैव वेटेड हियर फॉर यू टू टेल यू एंड टू इन्वाइट यू टू कम एंड ईट सम ऑफ माई मैंगोज। तो कहता है भाई कि जो मेरा जो गार्डन है, जो मेरा यार्ड है, वहाँ पे पोर्ट ऑफ स्पेन का सबसे बेस्ट मैंगो ट्री है और अब ऐसा सीज़न है कि मैंगोज़ राइप हैं, रेड और जूसी एंड बहुत टेस्टी होंगे, तो तुम आओ मैं तुम्हें इनवाइट करता हूँ और हम मैंगोज़ खाएंगे। तो अब यहाँ पे हम बता रहे हैं कि वो रहता कहाँ है। ही लिव्ड इन अल्बर्टो स्ट्रीट इन वन रूम हट प्लेस राइट इन द सेंटर ऑफ द लॉट। द यार्ड सीम्ड ऑल ग्रीन, देयर वॉज अ बिग मैंगो ट्री, देयर वॉज अ कोकोनट ट्री एंड देयर वॉज अ प्लम ट्री। The place looked wild as though it was not in the city at all. You couldn't see all the big concrete houses in the street. So, puri Alberto Street mein B. Wordsworth ka iklauta ghar tha jahan pe ek greenery phali hui thi, yahan pe ped paudhe the. Baki puri jo street hai wahan pe sare bade bade buildings thi siwaye B. Wordsworth ke. So, he was right. The mangoes were sweet and juicy. I ate about 6 and the yellow mango juice ran down my arms to my elbow and down my mouth to my chin and my shirt was stained. ये लाइन पढ़ के मुझे मैंगो खाने का बहुत मन कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। My mother said when I got home, where you was? You think you is a man now and could go all over the place? Go cut a whip for me. इसका मतलब ये है कि वो कहता है, वो उसकी मम्मी कहती है कि भाई तुम इतने बड़े हो गए, तुम घूमोगे और फिरोगे बिना मुझे बताए, इतने बड़े हो गए तुम, अब जाओ मैं लकड़ी तोड़ के आओ, मैं तुम्हें मारूंगी इससे। कैन यू इमेजिन ये बच्चा अपनी पिटाई के लिए खुद लकड़ी तोड़ के लाता है कि भाई मम्मी से मुझे मारो। ओके, शी बीट मी रादर बैडली एंड आई रैन आउट ऑफ द हाउस वेयर इन आई वुड नेवर कम बैक। आई वेंट टू बी वर्ड्सवर्थ्स हाउस, आई वाज सो एंग्री, माय नोज वाज ब्लीडिंग। बी वर्ड्सवर्थ सेड,
stop crying and we'll go for a walk. So yahan par aap dekhte ho ki jab usko daant padti hai, maar padti hai, usse bahut zor se maarti hai uski mom, to wo rote rote maybe aggression mein aake, gusse mein aake wo bhag jata hai, promise karta hai main dobara ghar mein wapas nahi aaunga. तो उसको इतने लगी होती है कि उसकी नोज़ भी ब्लीड कर रही होती है. सो वो जाता है B.Wordsworthके घर में, और जहाँ पे B.Wordsworth उसको बड़ा ही प्यार से एक फादरली अफेक्शन के साथ कहता है, स्टॉप क्राइंग, वील गो फॉर अ वॉक. आई स्टॉप क्राइंग बट आई वॉज ब्रीदिंग शॉर्ट. मे बी वो हाफ रहा था उस टाइम पे. और फिर वॉक पे जाते हैं वो. अब कहाँ कहाँ जाते हैं देखो, वी वॉक डाउन सेंट क्लेयर एवेन्यू टू द सवाना एंड वी वॉक टू द रेस कोर्स. B.WordsworthWord सेड, Now, let's lie on the grass and look up at the sky. And I want you to think how far those stars are from us. यहाँ से एक बहुत ही बहुत evident है कि जो B.Wordsworth हैं, ये एक poet है. उसका चीज़ों को देखने का नज़रिया एकदम different है. तो इसलिए वो कहता है, हम लेटते हैं और आसमान को देखते हैं. You know, like poets do. Alright. I did as he told me. And I saw that he, what he meant. I felt like nothing. And at the same time, I had also never felt so big and great in all my life. ऐसा होता है ना कि हम लोग जब अपने से बड़े लोगों के साथ में होते हैं तो हमको एक अलग ही फीलिंग आती है. हमको एक हमारे अंदर एक ऐसा लगता है कि हम लोग बड़े हो गए हैं. अपने से बड़े एज ग्रुप लोगों के साथ रहने से हमारा मेंटल डेवलपमेंट भी होता है, हमको सुकून मिलता है, हमको काफ़ी नई चीज़ें मालूम पड़ती है. वैसे ही इस बॉय के साथ भी हुआ. तो वो लेट जाता है और उसको पूरी लाइफ में इतना बड़ा, इतना अच्छा कभी नहीं हुआ. और वो ब्यूटीफुल पिक्चर्स के आसमान को देखने के बाद वो अपना गुस्सा भूल गया, सारे आंसू जो थे, वो मार खाई थी उसने अपनी मॉम से, सब कुछ भूल जाता है. व्हेन आई सेड आई वाज बेटर, ही बिगन टेलिंग मी द नेम्स ऑफ स्टार्स एंड आई पर्टिकुलरली रिमेंबर्ड द कॉन्स्टलेशन ऑफ ओरियन द हंटर, दो आई रियली डोंट नो व्हाई. तो फिर जब बॉय कहता है कि मैं ठीक हूँ, मैं बेहतर हूँ, तो फिर वो B.Wordsworth उसको स्टार्स के बारे में बताने लगता है. पर उसको अभी भी नरेटर कहता है कि मुझे अब बड़ा हूँ मैं अब, पर अभी भी मुझे सिर्फ इसका याद है, ओरियन द हंटर, बाकी सब मैं भूल गए हूँ. देन अ लाइट फ्लैश्ड इन आर आईज एंड वी सॉ अ पुलिस मैन. वी गॉट अप फ्रॉम द ग्रास. द पुलिस मैन सेड, व्हाट यू डूइंग हियर. तो पुलिस मैन पूछता, भाई तुम ऐसे रात को क्या कर रहे हो. मे बी उसको डाउट हुआ होगा इन दोनों पे. इतने पार्ट पे क्या था, देखो, ही वॉज अ नेचर लवर अनलाइक अदर हाउसेज इन मिग्वेल स्ट्रीट or Alberto, his yard was filled with bushes. It was all green and had a coconut, a mango and a plum tree. तो जब आप answers में उसकी street या उसके बारे में लिखेंगे तो Alberto street का mention करना मत भूलना, क्योंकि Alberto street में उसका घर था और उसके घर में पेड़ पौधे थे, greenery थी, वहाँ पर coconut, mango और plum tree थे. The place looked wild as though it was not in the city at all. ये जो मैंने हाईलाइट करी हैं लाइन्स, ये आप कोट करेंगे अपने आंसर में ताकि आपके नंबर बढ़ें. एंड दैट इज़ द ट्रिक गाइज, कोट करना मत भूलना प्लीज़. तो ये लाइन आप कोट करना कि द प्लेस लुकड वाइल्ड एज दो इट वॉज नॉट इन द सिटी एट ऑल. तब लेकिन कोट करते हुए इस लाइन का अरेंजमेंट मत बिगाड़ना, वर्ड्स को आगे पीछे मत करना. तब एग्जामिनर बोलेगा, भाई ये लाइन तो अपने आप बनाई हुई है, ये एग्जैक्ट नहीं है टेक्स्ट से. नेक्स्ट पॉइंट है, He being a warm-hearted man offered the boy the ripe, red, juicy mangoes from his yard. Which means ये मे बी ये फादर आई मीन टू से ये B.Wordsworth जो थे ये अलोन रहते थे, अकेले थे, फैमिली नहीं थी इनकी. तो और ये जो यंग बॉय था, ही वॉज फादरलेस, तो मे बी दोनों को एक अटैचमेंट फील हुआ होगा, एक बॉन्ड रहा, इसलिए बड़े ही प्यार से वो बुलाता है, भाई मेरे घर आओ और मैंगोज खाओ. When the boy was upset and angry with his mother, the man comforted him and they both went out for a walk. When they lay on the grass to watch the sky and the stars, the boy forgot his anger and the blows and the beautiful sight before him. So means उसको B.Wordsworth की company इतनी अच्छी लगी, इतनी pleasing लगी कि वो सब अपना negative चीज़ें भूल गया और वो उस moment को enjoy करने लगा. ठीक है, he had never felt so big and great in all his life. ये big and great को quote कर देना answers में. ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं. B.Wordsworth said, I've been asking myself the same question for 40 years. अब मैंने बताया आपको, पुलिस मैन आकर कहता है तुम लोग क्या कर रहे हो. तो B.Wordsworth एक लाइट टोन में कहता है कि भाई मैं ये सवाल अब पिछले 40 साल से पूछ रहा हूँ कि भाई मैं यहाँ करके रहा हूँ. वी बिकेम फ्रेंड्स B.Wordsworth एंड आई. ही टोल्ड मी यू मस्ट नेवर टेल एनीबॉडी अबाउट मी एंड अबाउट द मैंगो ट्री.
and the coconut tree and the plum tree.